हेलो मिस सुलेखा, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया हूँ। चलिए सुलेखा जी, देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ कि काश तू चांद होता मैं सितारा होता, आसमान में एक आशियाना हमारा होता। कि काश तू चांद होता मैं सितारा होता, आसमान में एक आशियाना हमारा होता। लोग तुझे दूर से देखा करते, कि लोग तुझे दूर से देखा करते, नज़दीक से देखने का हक सिर्फ हमारा होता। कि नज़दीक से देखने का हक सिर्फ हमारा होता। मिस यू सुलेखा।